लिग्निया एक चांदी जैसी पत्तियों वाली विलो यानी बेंत की पेड़ थी, जो एक शांत धूप से नहाई हुई पहाड़ी की चोटी पर रहती थी। उसने हजारों सूर्योदय देखे थे और अपनी जड़ों के जरिए धरती की गहराइयों के रहस्यों को महसूस किया था। फिर भी उसे अक्सर लगता था कि पहाड़ी की चोटी का सन्नाटा बहुत भारी है। वो अपने पत्तों को सरसराने के लिए किसी वजह का इंतजार करती रहती, क्षितिज की ओर नजरें लगाए, इस उम्मीद में कि कोई ऐसा मित्र आए जो ठहर सके। सब कुछ उस दिन बदल गया जिस दिन फिनरो आया। वो एक छोटा सा पक्षी था, जिसकी छाती आड़ू के रंग की थी और जिसकी आवाज़ चांदी की घंटी जैसी मधुर थी। वो लिग्निया की सबसे मजबूत डाल पर आकर बैठा और इतनी मीठी धुन गाने लगा कि उसकी रसधारा झूम उठी। उसने वादा किया कि वो पूरी गर्मी यहीं रहेगा, और लिग्निया ने वादा किया कि वो उसे दोपहर की तेज धूप से सुरक्षित रखेगी। सुनहरे महीनों के दौरान वे कभी एक दूसरे से अलग नहीं हुए। फिनलो उन दूर दराज के महासागरों के गीत गाता जिन्हें उसने देखा था, और लिग्निया पहाड़ी के नीचे दबी प्राचीन शिलाओं की कहानियां सरसरा कर सुनाती थी। लेकिन जैसे जैसे हवा में ठंडक आने लगी और दिन छोटे होने लगे, आकाश दूसरे पंखों से भरने लगा। फिनलो के अपने साथी दक्षिण की ओर उड़ रहे थे। उनकी पुकारें आने वाली पाला भरी ठंड की चेतावनी की तरह गूंज रही थीं। पहली पाला भरी ठंड ने धरती को गहराई तक जकड़ लिया। फिनलो चुप हो गया, अपनी पंखों को फुलाए हुए ताकि बची खुची गर्मी को संजो सके। वो खुरदुरी छाल से सिमटकर कांप रहा था। उसकी नन्ही सी धड़कन ठंड के सामने तेजी से धड़क रही थी। लिग्निया ने अपनी बची हुई पत्तियों को उसके और पास खींचने की कोशिश की, लेकिन उसे महसूस हुआ कि उसकी अपनी जीवन शक्ति भी जमाव से बचने के लिए जड़ों ने सिमटती जा रही है। तुम्हें जाना होगा फिनलो, लिग्निया चरमराई। उसकी आवाज हवा में टूटती टहनियों की तरह थी। उत्तरी हवा एक चोर है, और अगर तुम रुके रहे तो वो तुम्हारा गीत चुरा लेगी। मेरी डालियां अब तुम्हारे लिए सूरज को थामकर नहीं रख सकती। फिनलो ने एक उदास धीमी सी चहचहाहट की, आखिरी बार अपना सिर उसकी छाल से सटाया और फिर अपने पंख फैला दिए। पहाड़ी एक सफ़ेद और निस्तब्ध संसार बन गई। लिग्निया लोहे से धूसर आकाश के सामने एक सांदी सी कंकाल की तरह खड़ी थी। उसकी डालियां बर्फ के बोझ से झुकी हुई थीं। वो आड़ू रंग के पंखों और चांदी की घंटी जैसे गीत का सपना देखती रही, सर्दी को दूर रखने के लिए फिनलो की याद को अपने हृदय काष्ठ में कसकर थामे हुए। कई ऋतुएं गिरे हुए पत्तों की तरह बहती चली गई। लिग्निया और भी वृद्ध होती गई। उसका तना और अधिक टेढ़ा हो गया, उसकी छाल और भी खुरदुरी हो गई। वो हर वसंत पक्षियों की वापसी देखती, पर किसी के गीत में उसके मित्र की मधुरता नहीं थी। धरती का भारी आकर्षण उसे महसूस होने लगा। प्रतीक्षा करते करते उसकी लकड़ी भुरभुरी होती जा रही थी, मानो वो एक अंतिम धुन का इंतजार कर रही हो। फिर एक ऐसी सुबह आई जब हवा में गीली मिट्टी और नए जीवन की खुशबू थी। घास पर एक जाना पहचाना सा साया गुजरा। वो फिनलो था। अब उसके पंखों की गति कुछ धीमी हो गई थी,